पहले बाल खड़े नहीं थे मेरे, मैं साइड की मांग में रहता था। छाती पर थी पैंट, तेल कानों से बहता था ना, स्पोर्ट्स में मैं आगे था, लुक भी मेरा गंदा था। पता नहीं यार मैं कैसा था, मैं बड़ा बोर सा बंदा था। कुछ दोस्तों पे बाइक थी, मुझ पे साइकिल थी, कोई पास नहीं आता था। जैसे जेब में मेरे राइफल थी, मैं खेलने कूदने को जाता। भगा देते मुझको, मैं पानी की टंकी पे जाता तो भिगा देते मुझको। ये फेसबुक व्हाट्सएप मेरे काम की चीज नहीं थी। डांस सीखना चाहता था पर जेब में इतनी फीस नहीं थी। 2 बजे तक स्कूल, 3 से 7 का ट्यूशन, लाइफ नहीं चल रही थी, वो चल रहा था इल्यूजन। बट इल्यूजन से कंसंट्रेशन वाली मैंने बात करी। मैं लिखता रहा, मैंने एक दिन और रात करी। अब मैं और मेरा टैलेंट एक जंगल में 2 शेर रहते हैं। वो लोग मिलते हैं मुझको आज, ये कहते हैं कि